علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میرے بزرگوں, دوستوں, بھائیوں, میں محمد رضی الدین ایڈوکیٹ, نلگنڈا, پریسیڈنٹ اتحاد فاؤنڈیشن, اے این جی او ورکنگ فار ڈیولپمنٹ اینڈ ویلفیئر آف مسلمس. میرے دوستوں, بزرگوں, آج میں آپ لوگوں کے سامنے یہ ویڈیو میسج بنانے کا خاص مقصد یہ ہے کہ ہمارے مسلم طبقے میں اس وقت ایک ایسا ایشو جس کو لے کے بہت سارے غلط فہمیاں اور ڈر خوف کا ماحول بنا ہوا ہے, اور میں آئے دن دیکھتے جا رہا ہوں بہت دنوں سے کہ سوشل میڈیا میں جس کو جو مرضی میں آیا وہ وائس میسیج کر رہے ہیں, وہ کچھ میسیج ٹائپ کر کے بھیج رہے ہیں کہ ایسا ہو جائے گا, ویسا ہو جائے گا. تو میں ضروری سمجھ رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے کچھ قابلیت عطا فرمائی آپ لوگوں کی دعا سے, بزرگوں کی دعا سے, تو اس قابلیت کے بنسبت میں کچھ سٹڈی کیا, اور جو چیز کا مجھے علم ہے میں آپ تمام لوگوں کے ساتھ وہ علم کو بانٹنا چاہ رہا ہوں, تاکہ اس کے ذریعے آپ لوگوں کے دلوں میں جو نامعلوم سا خوف اور کچھ عجیب سی کیفیت پیدا ہو کے ہے, شاید کچھ حد تک دور ہو سکے. تو مدعے پہ آنا چاہ رہا ہوں میرے بھائیوں, کہ وہ ایشو ہے جس کا نام ہے NRC. یعنی NRC کے معنی یہ ہے کہ نیشنل رجسٹر فار سٹیزنشپ, جو ہندوستان میں اس وقت آسام اسٹیٹ میں عمل میں ہے, اور جس کو سپریم کورٹ آف انڈیا کے انڈر وہ تمام پروسیجرز مکمل کیے جا رہے ہیں. تو یہ بات آپ لوگوں کو بہت توجہ سے سننا چاہیے میرے دوستوں. یہ کوئی فلاں گورنمنٹ, کوئی فلاں گورنمنٹ ہو رہا, تو حکومت ہندوستان کی حکومت کے تحت ہو رہا, لیکن اس کا سپرویژن پورا سپریم کورٹ آف انڈیا کے پرسنل آبزرویشن میں چل رہا, اور وہ لوگ کے آرگنائزیشن میں چل رہا. تو ایک نمبر ون ایک بات یہ ہے کہ جب کوئی کام ہماری جوڈیشل سسٹم یعنی کہ کورٹ کچہری کے ذریعے ہوتی ہے, تو اس میں الحمدللہ جہاں تک بھی ہو سکے ناانصافی کے چانسز نہیں ہے. نمبر دو بات, یہ آسام میں جو چل رہا وہ اب حال ہی میں ہمارے ہوم منسٹر صاحب لوگ کا, یعنی سینٹرل ہوم منسٹر صاحب لوگ کا بہت بڑے بھاشن آئے اس تعلق سے, تو بولیں گے پورے ہندوستان میں اس کو لاگو کریں گے, پورا وہ کر دیں گے, اب جو بھی وہ ہے بھگائیں گے, اور ہندو کرسچن جین سکھ کو لاگو نہیں ہوں گا, صرف مسلمان کو ہوں گا. یہاں پہ وہ لوگ کی سوچ وچار دھارا آئیڈیالوجی پوری ظاہر ہو جا رہی, حالانکہ قانون کی نظر میں ہندو مسلم سکھ عیسائی یہ تمام چیزوں کا فرق نہیں رہتا. قانون رائٹ ٹو اکوالٹی بیفور لا بہت بڑا فنڈامنٹل رائٹ ہے آرٹیکل 14 کے تحت, 14 کے تحت. خیر وہ تمام لمبی بحث میں نہیں جانا چاہ رہا ہوں, میرا مقصد آپ لوگوں کو خوف اور ڈر سے ہٹانا ہے. اس کے لیے میں آپ لوگوں کو چند باتیں میں بولنا چاہ رہا ہوں. سب میں اہم بات یہ ہے کہ اے میرے مسلم بھائیوں, اب سستی چھوڑ, کون پوچھتا, کیا کرتا, یہ سب چھوڑ دو. آپ لوگ ہم لوگ کو اس وقت ہوشیار, جاگرت, چوکننا, بہت ایکٹیو ہونے کی ضرورت ہے, کیونکہ حکومت
जो भी निशाना कर रही वो सीधा निशाना मुसलमान को कर रही बहुत सारे चीजों में। अब इससे कोई यानी कि मुखालिफत नहीं कर सकता है बात पे, बहुत सारे मिसालें हैं, लेकिन मैं ये बता रहा हूं कि हम लोग को सुस्ती और नींद छोड़ना चाहिए। हमारे लोग ऐसी सुस्ती में जी रहे हैं कि उनको आधार कार्ड और वोटर कार्ड को भी हम लोग ही फिर के दिलाना पड़ रहा तकरीबन। मेरे भाइयों, ये उसी का नतीजा है आज जो हम लोग जो है सो डर का शिकार हो रहे हैं। वरना डरने की क्या बात है? कौन है यहां पे इलीगल इमिग्रेंट्स? जो लोग इलीगल इमिग्रेंट्स है वो आसाम के बॉर्डर में, कलकत्ता के पास, बंगाल के पास कहीं कुछ लोग होंगे, वो लोग को डरना है, वो लोग को जाना है, हमारे को क्या करना है उससे? ये पूरे हिंदुस्तान में लागू होना मुमकिन नहीं है, क्योंकि जब 1971 में बांग्लादेश बना था उस वक्त बहुत सारे लोग वहां से आ गए थे, लाखों के लोग घुस के आ गए थे, उसमें हिंदुआ भी थे मुसलमाना भी थे। बहरहाल उन लोगों को सॉर्ट आउट करने के लिए सेंसेस एक्ट 1948 बोल के एक बना। वो सेंसेस एक्ट 1948 के तहत 1951 में पहली बार एनआरसी हुआ आफ्टर सेंसेस। बहुत सारे चीजें हुए एनआरसी में, इंक्लूजन किसका नाम है, एक्सक्लूजन किसका नाम है, तमाम चीजें लंबी चले। लेकिन अब इस वक्त उसको हमारे को परेशान होने की जरूरत नहीं है। अब ये लोग बोले सारे हिंदुस्तान में इसको लागू करना बोल के, लेकिन उसकी कानूनी जरूरत क्या है ये सुप्रीम कोर्ट देखना चाहती है। सुप्रीम कोर्ट में, अगर सुप्रीम कोर्ट पूरे हिंदुस्तान में हर स्टेट्स में एनआरसी करो ऐसा कुछ अगर आर्डर देंगी, क्योंकि अभी असम का भी सुप्रीम कोर्ट के आर्डर से ही हो रहा, तो अगर हिंदुस्तान में देना बोले तो उसको लीगल नीड क्या है, यानी कि व्हाट इज उसकी कानूनी जरूरत क्या है? जबकि अब तेलंगाना है हमारा, मिसाल के तौर पे हमारे तेलंगाना को रख के कोई बॉर्डर में कोई दूसरा देश नहीं है, कोई नेपाल नहीं है, कोई बांग्लादेश नहीं है, कोई पाकिस्तान नहीं है, कुछ भी नहीं है। हमारा ऐसे स्टेट्स जितने भी है वो तमाम स्टेट्स में कानूनी तौर पे एनआरसी की जरूरत नहीं पड़ती। अगर फिर भी, चलो फिर भी हुकूमत है, मेजॉरिटी में है, लोकसभा मेजॉरिटी, राज्यसभा मेजॉरिटी, फला मेजॉरिटी, हर बिल को खाली ऐसा रख के पास कर लो, उससे कोई फिक्र की बात नहीं है। क्योंकि इसमें जो भी रूल्स एंड रेगुलेशंस, जो भी ड्राफ्ट होंगी ये बिल, वो ड्राफ्ट होने के बाद में, जब वो ड्राफ्ट होने के बाद में गजेट के तौर पे नोटिफिकेशन किया जाएगा, उसमें एक कट ऑफ डेट देते, वो कट ऑफ डेट 2004 की हो सकती, 2015 की हो सकती, 2018 की हो सकती, 2020 की हो सकती, यानी कि 2004, 15, 18, 20 जो भी बोल रहा हूं ना मैं, वो तारीख से पहले जो लोग हिंदुस्तान में पैदा हुए वो लोग एनआरसी के रजिस्टर में वो लोग का नाम बिल्कुल शामिल हो जाता। तो यानी कि अब आप लोगों को मालूम है 2004 से पहले, यानी कि जो नौजवान बच्चे 13-14 साल के हैं, उन लोगों के माँ बाप का रहता, उन लोगों के माँ बाप भी कोई ना कोई डॉक्यूमेंट तो रहते। अब डॉक्यूमेंट्स की बात आए तो कौन से डॉक्यूमेंट्स? बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स है, कोई भी एक डॉक्यूमेंट चलता। आधार ले लो, पैन कार्ड ले लो, वोटर आईडी ले लीजिए, यानी तो फिर कोई लैंड रिकॉर्ड्स में ले लीजिए, कोई गवर्नमेंट सर्वेंट रहता तो उनकी तो सर्विस बुक ही रहती बाबा, बर्थ सर्टिफिकेट ले लीजिए, यानी तो कोई इलीगल रहा तो कोई इलिटरेट रहा सॉरी इलिटरेट रहा कोई अनपढ़ रहा तो उसका कोई कहीं बाहर जाने पासपोर्ट निकाला छूंगा, तो कोई बूढ़ा आदमी रहा तो उम्र हज को तो उन्होंने भी निकाले छूंगे बुजुर्ग, ये तमाम चीजों के कोई ना कोई एक डॉक्यूमेंट भी रहा तो रजिस्टर में नाम चढ़ जाता। मैं इसलिए बार बार बोल रहा हूं कि बहुत सारे सोशल मीडिया में लोग बड़े काबिल लोगों के जैसा भटका रहे हैं, डरा रहे हैं मुसलमानों को। वो डराने के 1951 से पहले का रिकॉर्ड ना ही भाई, 1951 से पहले का रिकॉर्ड कोई नहीं पूछेगा। अगर कोई रिकॉर्ड पूछेगा तो पहले तो वो बिल ड्राफ्ट होना, उसके बाद में दो हाउसेस में पास होना, वो हो जाए, अगर हो भी गई तो फिर सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट्स के जेरे एहतमाम ये तमाम चीजें चलेंगे, और जब सुप्रीम कोर्ट ये जुडिशियल सिस्टम के जेरे एहतमाम चलेंगे, सुपरविजन में चलेंगे, तो बहुत सारी उसमें जेन्युइनिटी रहेंगी। अब उसमें सेवा केंद्र बोल के लगाते,
और उसमें हर 2,500 आदमी को एक सेवा के अंदर रखते, और तमाम हमारे से पहले हमारे पास जो डॉक्यूमेंट है, हमारे से पहले वो पूरे डॉक्यूमेंटेशन, वो पूरे डॉक्यूमेंट्स यानी कि कोई से भी कार्ड्स, जितने भी कार्ड्स है वो कार्ड्स को यानी कि गवर्नमेंट खुद यानी कि कोर्ट खुद उसको डिजिटलाइज करके रख देती। जो डिजिटलाइज करके रख देती उसमें धुनना आसानी हो जाती, इवन तेलुगु में, इवन उर्दू में भी नाम मारे तो भी वो आ जाते, लिस्ट उससे निकल जाता। इससे कोई घबराने की जरूरत नहीं है, कोई परेशान होने की जरूरत नहीं है। अगर वैसा वक्त तो नहीं आया, पहले सेंसेस होता हूंगा, अगर सेंसेस हो गया तो भी कोई बात नहीं, अगर एनआरसी हो गया तो भी कोई बात नहीं। हम लोग इंशाल्लाह, सुम्मा इंशाल्लाह, आप लोगों को मैं फिर एक बार मैं यानी कि आप लोगों को आगाह कर रहा हूं कि हम लोग चौकन्ने रहना चाहिए, पूरे तमाम कागजात की तैयारी हम लोग कर लेना है और पूरी तरीके से तैयारी होकर रहना है। अगर वो नहीं होंगे उसमें हमारा ही नुकसान है, और हुकूमत जो भी करेंगी हम उसको लॉयल्टी से यानी कि हॉनेस्टी से, उनको वफादारी से हमारा पेश करना है। कर दिए तो बस हो जाता काम, उसमें क्या परेशानी है। अब मुसलमानों को मारेंगे, हका लेंगे, सब बातों को नहीं पकड़ा लेना। नौजवानों से मेरी खास तौर पे गुजारिश है कि सोशल मीडिया को इस्तेमाल करते हो बहुत देख समझ करके इस्तेमाल कीजिए। कोई वायलेंस, कोसी की दुनिया का कहाँ की किधर की बमबारी हो रही हो, ले आके यहाँ पे डाल के वायरल कर लेके दिमाग खराब कर लेना नहीं। जितना भी तवज्जो है, जितना भी ये दिमाग है, जितनी भी ये होशियारी है, वो पूरी तालीम को हासिल करने में और अपने आप को बेहतर काबिल बनाने की कोशिश में रहिए। जितना कॉन्सेंट्रेशन दूसरी चीजों पे लगा के सीख रहे हैं आप लोग, उसमें से अगर आधा पौ कॉन्सेंट्रेशन में भी तालीम में यानी तो अपने आप को कोई काबिलियत पैदा करने में बनाए तो बहुत बेहतरीन हो जाता। ये फालतू के चीजा वायरल करने से रोक दीजिए। अगर कोई कर भी दिया तो उसका कोई अथेंटिक, उसकी कोई दलील नहीं रही, अथेंटिक वो नहीं रहा, तो उसको रोक दीजिए, रद्द कर दीजिए, क्योंकि अननेसेसरी ये माहौल खराब करने का मामला है। अब मैं ज्यादा वक्त नहीं लेना चाह रहा हूं, आप लोगों का भी मोबाइल डाटा का बहुत प्रॉब्लम होगा, कोई बात नहीं, फिर भी इंशाल्लाह इस ताल्लुक से आप लोगों को कोई किस्म का शक शुबा यानी कि जरूरत, मदद, रहबरी और मशवरा तमाम कोई भी चीजों का हो तो इंशाल्लाह आप इस खादिम को याद कर लीजिए। मेरा नाम मोहम्मद रजीउद्दीन है, मैं एडवोकेट हूं नलगुंडे में, और मैं इतिहाद फाउंडेशन नाम की एक बहुत बड़ी सोसाइटी चला रहा हूं, और मेरा नंबर है 9989139737। मैं फिर एक बार रिपीट कर रहा हूं, 9989139737। ये नंबर पे आप लोग कॉल कर सकते, मैं किसी भी किस्म का लीगल मशवरा हो इंशाल्लाह मैं सपोर्ट करूंगा। और ये अगर नोटिफिकेशन आ गया तो जो लोग इलिटरेट्स है, जो लोग यानी कि अनपढ़ है, जो लोग बहुत गरीब है यानी कि गरीब तबके में जी रहे हैं, वो लोग को हम लोग इंशाल्लाह ये तमाम एनआरसी का वगैरह नाम चढ़वाने की तमाम प्रोसीजर में हम हेल्प करेंगे। बाज़ाब्ता मैं कैंप भी लगाऊंगा, उस वक्त आप लोग आ सकते, जाके अपन पूरा काम करवा ले सकते। लेकिन तब तक आप लोगों से बहुत वक्त है अभी अपने हाथ में, आप लोग चाहे जितना जल्दी चाहे उतना जल्दी यानी कि कल सुबह से ही आप लोग आधार कार्ड के नाम करेक्शन हो, डेट ऑफ बर्थ करेक्शन हो, एड्रेस करेक्शन हो, यानी तो फिर पासपोर्ट के हो, जो भी डॉक्यूमेंट आप लोगों का है उसमें कुछ भी मिस्टेक्स है तो उसको करेक्शंस कर लेके आप लोग तैयार रेडी रखिए। इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो कोई किस्म की परेशानी नहीं होगी। मैं आप लोगों से इस वक्त ये तमाम बातों से इजाजत लेना चाह रहा हूं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।